क्या बदतमीजी है? बदतमीजी नहीं है भाई। एक मिनट, एक मिस कॉल, कोई मसला नहीं। ये मेरे बस का केस नहीं लग रहा है, जिस तरह की हरकतें कर रहा है आपका मरीज यार। मजाक कर रहे हो जाएगा, सही हो अब कौन से डॉक्टर के पास ले आया तू? क्या हो गया भाईजान? बैठे। एक मिनट, अरे नहीं कर बेटा, नहीं कर। मैं नहीं कर रहा, ये कर रहा है यार। आराम से आराम से आराम से। क्या होगा भाई आराम से नहीं होता इसमें। डॉक्टर साहब जी। तबीयत इसकी खराब है, सुबह खाया हलवा पूरी से, अच्छा तो तरकारी पी ली। मैं इसको मना भी कर रहा था तरकारी नहीं पियो। एक मिनट, एक अरे नहीं कर भाई, नहीं कर, तू करवा देगा मुझे यार। मैं जो इधर पेट के दर्द के यार तो तुझे मना किया तरकारी नहीं पी यार। गैस हो गई है, गैस। तो तरकारी भाई पीता कौन है? तरकारी को तो खाते हैं ना हलवा पूरी के साथ। मुझे आदत है, मुझे अच्छी लगती है ना। अच्छा अच्छा मुझे अच्छा। अच्छी लगती है। उसने कमाल दिखा दिया पेट में जाके। अच्छा, एक मिनट, एक मिनट, एक मिस कॉल, कोई मसला नहीं। मार लेटा हूं इसको। आप भी लेट हो गए? अरे भाई आप लेटोगे, मैं तो डॉक्टर हूं, मैं आपको चेक करूंगा मैं ना। पूछ रहा हूँ ना डॉक्टर साहब। जय। एक मिनट, नहीं कर। ये पेट का दर्द ना किसी दुश्मन को भी नहीं दे। अरे यार आराम। इतनी भी नहीं लग रही डॉक्टर साहब जितने तुमने मास्क लगा लिया अपने मुंह पे। हुआ क्या डॉक्टर? चेकअप करो। चेक करूंगा तो बताऊंगा ना। हाँ, चेक करो, चेक। आराम से भाई। जरा कंट्रोल करके भाईजान, ठीक है? सांस लो, हाँ, अंदर गहरी लंबी सांस लो। लंबी सांस लूंगा तो निकल जाएगी। भाई क्या है, इसे रोके ना, आप क्या कर रही है? अरे भाई भाई, ओ भाई भाई जरा सुन, डॉक्टर साहब खड़े हुए हैं यार, बार बार तुम। तो मैं क्या करूं यार? ये इसको कौन समझाए? तो किसने कहा तुझे तरकारी पी? तो मेरी आदत है, तरकारी तो पीता हूँ रोज। तो तरकारी पीता कौन है भाई? तरकारी तो हलवा पूरी के साथ खाई जाती है। मैंने पी ली यार डॉक्टर साहब, अब कुछ कर लो। क्या हो गया? तो देख लो डॉक्टर बस। साहब। डॉक्टर ही मुझे अजीब सा लग रहा है। ये बेइज्जती कर रहा है डॉक्टर, अजीब सा लग रहा है, क्या मतलब भाई इसका? मात्रा अरे नहीं, दर्द है ना, उसको दर्द तकलीफ है, तकलीफ है ना, इसलिए मरीज थोड़ा को। सा। अरे भाई क्या कर रहा है यार? डॉक्टर साहब गुस्सा करेंगे, नहीं कर यार, सीधा हो जा डॉक्टर यार। साहब माफी चाहता हूँ, ये थोड़ा सा बड़ा मसला है। ये बड़ा मसला नहीं है, बहुत बड़ा मसला है। हाँ, बहुत। भाई भजन देखिए पेट में इसके बहुत ज्यादा गड़बड़, मुझे लग रहा है मोशन लग रहे हैं। है मोशन नहीं लग रहे, बस वही लग रहे हैं। ये देखो, एक मिनट, एक मिनट, दोबारा मिस कॉल दी। जी क्या बदतमीजी है? बदतमीजी नहीं है भाई। भाई नहीं कर ये यार। डॉक्टर दूसरा भाई, नहीं है, दूसरा डॉक्टर नहीं है भाईजान मैं सर्जन हूँ यहाँ पे। यार। भाई मुझे तो नहीं लग रहा सर्जन है यार। तो क्या आप चेक करवाने लाए हो मरीज ये को या रुके मेरी नहीं, तफरीह करवाने लाए हो? रुके नहीं रहे ना। ओ भाई सीधा हो। आप एक काम करें, इसे किसी और जगह ले जाएं मेहरबानी करके। किसी और जगह क्यों ले जाए भाई? रक्शे का किराया भी इतना सारा लगा है। तो भाई चेक करूंगा तो आपकी बीमारी का पकड़ूंगा ना मैं, क्या हुआ क्या आपको? तो चेक करो ना, कब तो करोगे? कब से चेक ही तो कर रहा हूँ, कि मजाक कर रहा हूँ? आप मैं समझाता हूं। आप नाराज नहीं हो, चेक कर लो। अजीब बात नहीं है यार। नहीं करो, डॉक्टर साहब गुस्सा कर रहे तो हैं। मुझे डॉक्टर ही नहीं लग रहा ना यार ये। अबे तो मैं क्या तुझे मैकेनिक लग रहा हूँ? डॉक्टर नहीं लग रहा, डॉक्टर क्या है ये, क्या है ये? आप इनके साथ कौन है? मैं भाई हूँ, दोस्त। तो समझा भाई हो दोस्त, तो एक डिसाइड कर लो हो कौन। भाई दोस्त। तो समझाओ इसको यार, ये क्या हरकतें कर रहा है नहीं करो तुम लोग आपस में समझाओ, मैं इसको थोड़ा कैसे control समझाऊं? यार? इसको कैसे कंट्रोल समझाऊं? कर ले, तेरे को बोल रहा हूँ कंट्रोल कर ले। कैसे कंट्रोल कर लूं? हो नहीं रहा ये कंट्रोल। ये तीसरा हॉस्पिटल बदला है मैंने तेरे इन चक्करों में यार। इतनी गैस हुई हुई है ये। क्या हो गया? क्या हो? चेक कर रहा हूँ भाई, चेक कर रहा हूँ। अबे एक साथ निकल जाएगी सारी गैस डॉक्टर। यार मेहरबानी फरमा के ना आप इसे कहीं और लेके चले जाएं। ये मेरे पास का केस नहीं लग रहा है, जिस तरह की हरकतें कर रहा है आपका मरीज। देखो हमारे घर के करीब यही हॉस्पिटल है, हम यहीं लेकर आए। तो हम भी तो आपकी खिदमत के लिए बैठे हुए ना, ये हरकतें क्या कर आप देख नहीं रहे इसे? मुझे तो तुम्हारा मुंह ही अच्छा नहीं लगता, बल्कि मजबूरी का कह आया हूं। क्या बदतमीजी है? मुझे कह रहा है, मुझे कह रहा मैं इसको कह रहा हूँ, ये समझा ना। इशारे इधर कर रहे हो क्या? उसे यार अजीब आदमी हो। अजीब बात। तसल्ली रखो, हाँ, तसल्ली रखो, सब सेट हो जाएगा। तसल्ली मुझे तो हो रही है, इसको नहीं हो रही ना। वो गैस भर गई। एक काम करें, मेरा केस नहीं लग रहा है, ये किसी हकीम का केस लग रहा है, उसका आप हकीम के पास ही ले जाएं। हकीम मेरी माने तो। आप देखे तो सही तरह कुछ दवाइयाँ। अरे देख ही तो रहा हूँ कब से, ये कर क्या रहा, टांगे उठा उठा के, इसकी हरकतों से देखे ना। मैं डॉक्टर हूँ, मैं क्या लग रहा हूँ आपको? तुम चेक करो ना यार, तुम काहे के डॉक्टर हो? चेक ही तो कर रहा हूँ भाई, आपको कब से चेक ही तो कर रहा हूँ। अबे 500 का शरबत बेचता है ये। ओ भाई शक्ल गौर से देख, डॉक्टर हूँ डॉक्टर।
फालसे का शरबत तूने कहाँ देख लिया मुझे? होगा भाई, यार होगा अपने लिए भाई, मुझे क्या पता। टांग टांग नीचे टांग भाई, ये मैंने तो नहीं कहा था ना तुम्हें तुम तरकारी पी के आओ। मेरी आदत है सुबह सुबह नाश्ते के बाद। हाँ। तुम बताओ ना। हलवा पूरी खा के ना ऊपर से तरकारी आलू की पीता है। आप इसे समझा दे, हलवा पूरी की तरकारी खाई जाती पीनी जाती है, आइंदा किसी ख्याल करना। ये डॉक्टर डॉक्टर है ना तो तुझे नर्स लग रहा है। भाई क्या हो गया आपको? आप अरे वो मैं उसको समझा रहा हूँ, उसको समझा। कब सेट हो जाएगा? बिल्कुल अभी मैं कर रहा हूँ ना आपका इलाज। मेरी भी तबीयत खराब हो गई। हैं? आपको क्या हो गया? देखे भाईजान, भाई भाई जरा तसल्ली रखे। मुझे क्या आप चेक करें आप, मुझे चेक करें। क्या कर रहे हैं? हरकतें क्या कर रहे हैं? सीधे खड़े हो। उठ जा उठ जा। तो ये क्या हो गया? अबे मेरा पेम्पर लीक हो गया यार। अब इसका बड़ा मसला है, इसका तो आए दिन होता रहता है। मेरा तो खड़ा हो जाए, आप बैठ। इंजेक्शन लगा दो यहाँ। अरे भाई, अरे लगा दूंगा भाई, तो आप बैठोगे सही से लगाऊंगा नहीं। ये क्या डॉक्टर करते हैं? लगी नहीं रहे, मैं पहले बता रहा हूँ। मेरे यहाँ पे भजन गलत बात कर रहा हूँ मैं। गलत बात क्या कर रहा हूँ? कब से तुम आए हो हरकतें कर रहे हो? मरीज को नहीं देख सकते तुम लोग? तो मरीज को तो देख रहा हूँ, ये मरीज अच्छी हरकतें कर रहे हैं कब से। हुआ क्या है, क्या किया है मैंने? हुआ तो तुम्हें हम चेक ही नहीं करने दे रहे तुम यार। मुझे चेक करो यार। ओ भाई निकलो यार, तुम लोग मुझे चेक ही नहीं करना। दूसरे मरीज भी मेरे यहाँ इंतजार कर रहे हैं, उनको भी देखना है मुझे। तो देख लेना बाद में, पहले हमें तो चेक करो। पहले तुम्हें कम से चेक तो कर रहा हूँ मैं तुझे। क्या हो गया? निकलो। हुआ क्या है? हुआ क्या है? अरे बात तो सुनो। अरे एक मिनट मजाक कर रहे, एक मिनट मजाक कर रहे। मजाक भाई कौन सा? अरे मजाक मजाक कर रहे, एक मिनट निकल मजाक कर रहे, मजाक कर रहे, मजाक कर रहे। एक कैमरा वो लगा हुआ, एक कैमरा वो लगा हुआ भाई। और आपके चौकीदार जो है ना गेट के बाहर जो होता है, उससे इजाजत से हमने आपसे आने से पहले कैमरे लगाए आपके ऑफिस के अंदर। आपसे छोटा सा मजाक किया भाई। यार खुदा का खौफ करो मजाक यार। किया भाई। और अजीब से आपको दम चालू हो गया। यार ऐसा मजाक ना करा करो, मेरे दूसरे मरीज समझे पता नहीं क्या हो माफी गया। चाहते हैं। हमारा YouTube पे एक चैनल है अच्छा, अच्छा। लॉन्च के नाम से, पूरी दुनिया इस वक्त आपको देख रही है। आप बोले लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। क्या नाम है चैनल का? लाइक करें। A2N को भाई, A2N को लाइक करें, इनकी वीडियोस को शेयर करें, अच्छे अच्छे कमेंट्स करें और इनके YouTube चैनल को भी सब्सक्राइब करें। और क्या बेल आइकन के बटन और तरकारी ना खाएं। और तरकारी ना खाएं, मेहरबानी फरमा के, ठीक है ना?